और काफिर कहने लगे कि इस कुरान को सुना ही न करो, और जब पढ़ने लगे तो शोर मचा दिया करो ताकि तुम गालिब रहो। सो हम भी काफिरों को सख्त अजाब के मजे चखाएंगे और उनके बुरे अमलों की जो वो करते थे सजा देंगे। ये अल्लाह के दुश्मनों का बदला है, यानी दोज़ख। उनके लिए उसी में हमेशा का घर है। ये उसकी सजा है कि हमारी आयतों से इनकार करते थे। और काफिर कहेंगे कि ऐ हमारे परवरदिगार, जिन्नों और इंसानों में से जिन लोगों ने हमको गुमराह किया था उनको हमें दिखा कि हम उनको अपने पांव के तले रौंद डालें ताकि वो निहायत जलील हों।